हाय फ्रेंड्स, मैं मोहित पारिक आपके अपने चैनल बीकानेर बर्ड्स इंफॉर्मेशन में बहुत बहुत स्वागत करता हूं और ये उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सबके बर्ड्स भी बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज का जो वीडियो का टॉपिक है, इसमें हम आपको बताएंगे कि रेन सीजन के अंदर, बरसात के मौसम के अंदर बर्ड्स क्यों बीमार पड़ते हैं और इनके बीमार पड़ने का क्या कारण है और ये सुस्त बैठने लगते हैं और इनसे हम कैसे अपने परिंदों को बचा सकते हैं। तो मैं आज इस टॉपिक पे बात करूंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए, मैं लास्ट तक आपको बताऊंगा टॉपिक के हम बर्ड्स को कैसे बचा सकते हैं बारिश के मौसम के अंदर। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। अगर चैनल पे आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल आइकन को दबा ले ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप मेरे से आगे के लिए भी जुड़े रहें। मैं बर्ड्स से रिलेटेड टॉपिक में वीडियो लाता रहता हूं और वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स, हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको पहले बता दूं कि रेन सीजन के अंदर, बारिश के मौसम में उन्हें क्या क्या बीमारियां लगती हैं। तो रेन सीजन के अंदर परिंदे बहुत ज़्यादा सुस्त होने लगते हैं और परिंदों के बहुत ज़्यादा अंडे भी खराब होते हैं। इसका मेन कारण ये है कि रेन सीजन के अंदर जो टेम्परेचर है, मौसम, वो बार बार चेंज होने लगता है। जैसे कभी ज़्यादा गर्मी हो तो कभी ठंड हो, तो कभी बारिश का मौसम हो, कभी हवाएं चलने लगती है, तो ये सब होता रहता है। तो इसके कारण कॉलोनी के अंदर ह्यूमिडिटी भी होती है, उमस होती है और परिंदों के अंडे भी बहुत ज़्यादा खराब होते हैं और परिंदों को डायरेक्ट ठंडी हवा लगने से परिंदे वगैरह सुस्त होने लगते हैं और दाना वगैरह खाना छोड़ देते हैं और धीरे धीरे परिंदे भी ज़ाया होने लगते हैं। तो ये सब बारिश के मौसम में देखने को मिलता है और बाकी परिंदों को डायरेक्ट पानी वगैरह भी लगता है तो वो बीमार होने लगते हैं, उन्हें फीवर होने लगता है, फीवर, नज़ला, जुकाम वगैरह होने लगते हैं। तो ये सब बारिश के मौसम में होता है। तो इसके कारण मैंने आपको बता दिया है कि मौसम चेंज होने के कारण होता है। तो हमें अब अपने परिंदों को कैसे बचाना है, तो इस पे बात करूं तो हम अपने परिंदों को कैसे बचा सकते हैं। तो इसमें एक पॉलीथीन की शीट आती है, चादर आती है। तो पॉलीथीन की, प्लास्टिक की शीट होती है, चादर। तो वो हमें तिरपाल तिरपाल वगैरह होते हैं, उन दुकानों पे मिल जाएंगे, तो हमें वहां से लेके आनी है। तो वो जब ठंडी हवाएं चले या बारिश आ रही हो तो हमें केजेस के चारों तरफ लगा देनी है और थोड़ा सा एक तरफ से खुला रख देना है, तो जिससे ऑक्सीजन वगैरह अंदर जाए और परिंदों को ठंडी हवा वगैरह भी नहीं लगे और कॉलोनी के अंदर ह्यूमिडिटी भी कम रहे। तो दोस्तों, हमें जो बर्ड्स की हांडियां होती है, उन्हें जाली के ऊपर नहीं लगाना चाहिए। जाली के ऊपर लगाने से हांडियों के अंदर पानी वगैरह जाने लगते हैं, तो हांडियों के अंदर पानी वगैरह नहीं जाना चाहिए। पानी जाने से अंडे वगैरह भी खराब हो जाते हैं और बच्चे भी मरने लगते हैं और बहुत बार तो हांडियों के अंदर मादियां भी मर जाती है बैठी बैठी। मेरे यहाँ भी बहुत मादियां हांडियों पे बैठी बैठी मर जाती थी। इसका मेन कारण ये है कि हांडी को जाली के ऊपर नहीं लगाना चाहिए जहाँ पे ठंडी हवाएं वगैरह आए और पानी गिरे, तो हांडियाँ ठंडी हो जाती है और बर्ड्स वगैरह मरने लगते हैं। तो और जब ठंड ठंड हो, ज़्यादा बारिश आ रही हो, तो हमें पॉलीथीन लगा के अंदर बल्ब लगा देना चाहिए। सीएफएल या एलईडी सीएफएल वगैरह हटा देनी चाहिए और अंदर बल्ब लगा देना चाहिए, जो कांच का बल्ब आता है। वो येलो रंग में जलता है, जिसकी स्क्रीन पे फोटो आ रही होगी। तो हमें वो बल्ब लगा देना चाहिए 100 या 200 वाट का, जितने बर्ड्स हो, कॉलोनी जितनी बड़ी हो उस हिसाब से। तो वो हमेशा वो हीट पैदा करता है, गर्मी गर्मी होती है उससे और परिंदे वगैरह भी महफूज रहते हैं, उन्हें ज़्यादा ठंड ठंड का असर नहीं होता। तो हम इस तरह बचा सकते हैं। बाकी जो उनके बीमारियों के सिम्टम्स हो, तो
उन्हें ख़त्म करने के लिए हमें टेट्रासाइक्लिन का कोर्स करवाना चाहिए। उन्हें 3 या 4 दिन का कोर्स करवाना चाहिए। तो मैं एक वीडियो टेट्रासाइक्लिन पे बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि कैसे कोर्स करवाना है टेट्रासाइक्लिन का। तो पहले तो यही बता दूं कि बहुत भाइयों को तो पता होगा और वो करवाते भी होंगे। ये तो एक नॉर्मल मेडिसिन है जो सभी परिंदों वगैरह को दी जाती है, परिंदों जानवरों वगैरह को। तो मैं वीडियो भी बनाऊंगा तो मैं आपको बता दूंगा 3 से 4 दिन का कोर्स करवाना है टेट्रासाइक्लिन का। उससे क्या होता है तो जो बीमारियों का सिम्टम्स हो तो वो ख़त्म हो जाते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको 3 तरीके बता दिए हैं बचाने के। दूसरा कि जब मौसम ख़राब हो बारिश वगैरह का तो बैक्टीरिया वगैरह जेम्स वगैरह आने लगते हैं कॉलोनी के अंदर। तो उनका मेन रीज़न यही है, पानी इकट्ठा होता है तो वो बैक्टीरिया वगैरह आते हैं तो उनसे भी बर्ड्स को बीमारियां लगती है। और मेन कारण ये भी है कि जब बारिश से नीचे फर्श कॉलोनी के फर्श पे पानी गिरता है तो वो भींटे होती है, वो सीली गीली हो जाती है और उनमें भी पानी इकट्ठा हो जाता है और वो भीग जाती है। तो उनसे भी बैक्टीरिया वगैरह निकलते हैं और उनसे भी बर्ड्स वगैरह बीमार हो जाते हैं। तो जब बारिश आई हुई हो तो हमें कॉलोनी के बाहर और अंदर की तरफ डिटॉल से शावर मार देना चाहिए। जब हम शावर मारें तो हमें नमक वगैरह निकाल देना चाहिए, दाना पानी निकाल देना चाहिए और उसके बाद शावर मार देना चाहिए। और ज़्यादा से ज़्यादा जितनी हो उतनी सफाई करनी चाहिए कॉलोनी की, तो बर्ड्स महफूज रहते हैं। और जब बारिश आई हो तो हमें विंडो के ऊपर भी डिटॉल का शावर मार देना चाहिए, तो उससे भी बर्ड्स वगैरह अच्छे रहते हैं। तो मादियों बर्ड्स वगैरह के ऊपर डिटॉल का शावर नहीं मारना है क्योंकि उनके अंडे वगैरह ख़राब हो जाते हैं। तो हमें सिर्फ नीचे मारना है फर्श के ऊपर, और फर्श वगैरह के ऊपर भी मार देना चाहिए जहाँ पे बर्ड्स वगैरह बैठते हैं, पींठे वगैरह चिपकती है, और बाहर की तरफ भी मार देना चाहिए। तो हम अपने बर्ड्स को इस तरह बचा सकते हैं। हमें रेन सीजन बारिश के मौसम में बर्ड्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होता है क्योंकि इस सीज़न के अंदर बर्ड्स ज़्यादा ज़ाया होते हैं। तो हम कुछ इस तरह अपने बर्ड्स को बीमारियों से बचा सकते हैं और अपने बर्ड्स को महफूज रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं, अगले वीडियो तक की इजाज़त लेते हैं। वीडियो बहुत बड़ा बन रहा है।